everyone, welcome back to my channel निशास पाठशाला। निशास पाठशाला लोगों ने इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है, मैं उनके लिए बता दूं, इस चैनल पर मैं आपके लिए और आपके बच्चों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज डालती रहती हूँ। आपकी टीचिंग को, आपके बच्चों की टीचिंग को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए बहुत सारे DIY एक्टिविटीज बताती रहती हूँ, जिससे कि आप अपने बच्चों की टीचिंग को बहुत ही इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। तो अगर आपको भी इस तरह की वीडियोस चाहिए तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में मैं आपको एन साउंड से फोनिक साउंड सिखाऊंगी, और अगर आपको इससे पहले के लेटर्स की फोनिक साउंड विद एक्शन सीखनी है तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। आप पहले उस वीडियो को देखिए, उसके बाद इस वीडियो को आप देख सकते हो। चलो करते हैं स्टार्ट। लेटर एन, एन की साउंड होती है न। न, व्हाट इज द साउंड ऑफ एन? न। अब इसका एक्शन हम कैसे सिखाएंगे बच्चों को? न न नो, न न नो, न न नो, न न नो। नाउ नेक्स्ट लेटर इज लेटर ओ। लेटर ओ की साउंड होती है ओ। लेटर ओ की साउंड होती है ओ। अब इसका हम एक्शन कैसे करेंगे? ओ ओ ऑन, ओ ओ ऑन, ओ ओ ऑन, ओ ओ ऑन। दैट मीन्स कि आप ऑन कर रहे हो, स्विच ऑन, ओ ओ ऑन, ओ ओ ऑन। नेक्स्ट लेटर इज लेटर पी। लेटर पी की साउंड होती है प। व्हाट इज द साउंड ऑफ पी? प प प प। अब हम इसका एक्शन कैसे सिखाएंगे? प पैरेट। Now next letter is letter Q. Q की साउंड होती है क्व। What is the sound of Q? क्व। Now I tell you the action. क्व क्व queen, क्व क्व queen, क्व क्व queen. This is the crown of queen. क्व क्व queen, क्व क्व queen, queen. Letter R. What is the sound of letter R? R. R. What is the sound of letter R? R. R. Now action is R. R. Rose. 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 The child has to make rose like this from hand. R. R. Rose. Now next letter is letter S, and letter S की sound होती है What is the sound of letter S? And action है इसका Snake in the grass, snake in the grass, snake in the grass. Now next letter is letter T. Letter T. And what is the sound of letter T? T. T. What is the sound of letter T? Phonic sound T. T. T says T. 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 And action is T. T. Tomatoes. T. T. Tomatoes. T. T. Tomatoes. Two tomatoes. T. T. Tomatoes. T. T. Tomatoes. Now next letter is letter U. And what is the sound of letter U? Letter U की sound होती है अ। What is the sound of letter U? अब मैम एक्शन आपको बताएंगी। Umbrella. That means we are opening the umbrella. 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 We are opening the umbrella. Now next letter is letter V. And what is the sound of letter V? V. V. What is the sound of letter V? V. अब मैम एक्शन भी सिखाएंगी आपको। V. V. Van. We are driving. V. V. Van. Just ask the child to drive like this. V. V. Van. V. V. Van. V. V. Van. Now next letter is letter W. And W की sound होती है वह। वह आपको थोड़ा सिमिलर लगेगा V की साउंड एंड W की साउंड, बट V की साउंड में सिर्फ व, ओनली व, एंड W की साउंड में वह थोड़ा लास्ट में H का टच आता है। वह वह वह। एंड व्हाट इज द एक्शन? वह वह watch, वह वह watch,
watch, watch, watch, watch. Our next letter is letter X. X and X की साउंड होती है X. X की साउंड होती है X and एक्शन है इसका X X X-ray, X X X-ray, X X X-ray, X X X-ray. Now next letter is letter Y and Y की साउंड होती है Y. What is the sound of Y? Y. Y Y yo yo. Y Y yo yo. Y Y yo yo. Y Y yo yo. This is the action. Y Y yo yo. Y Y yo yo. Y says Y. Y Y yo yo. Y Y yo yo. Now next letter is letter Z. Z की साउंड होती है Z. कुछ लोग इसको Z बोलते हैं, कुछ लोग इसको Z बोलते हैं, तो इट्स टोटली अप टू यू कि आप इसको कैसे प्रोनाउंस करते हो। इसकी साउंड है Z, Z और Z, Z एंड Z, और इसका एक्शन है Z Z ज़ेब्रा, Z Z ज़ेब्रा, ज़ेब्रा ज़ेब्रा ज़ेब्रा, Z Z ज़ेब्रा, Z Z ज़ेब्रा, Z Z ज़ेब्रा, ज़ेब्रा ज़ेब्रा ज़ेब्रा। सो देखा ना आपने कितनी आसानी से हम अपने बच्चों को फोनिक साउंड क्लियर कर सकते हैं। और मैंने आपको पहले की वीडियो में भी बताया था कि बच्चे को फोनिक साउंड लर्न करना बहुत जरूरी है, ये रीडिंग का बेस होता है। तो आप क्या कर सकते हो, या तो यही वीडियो दिखाइए बच्चों को, और अगर ये वीडियो दिखाते भी हो तो साथ के साथ आपको भी यही एक्शन करने हैं और बच्चों को फोनिक साउंड सिखानी है। इससे आपको फोनिक साउंड सिखाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको ऐसी ही और वीडियोस चाहिए तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसी ही अच्छी वीडियोस लाती रहती हूँ जो आपकी बहुत हेल्प करेंगी, टीचिंग को बहुत इंटरेस्टिंग बनाएंगी और बहुत ही ज्यादा प्ले वे में भी मैं सिखाती हूँ, जिससे कि बच्चों को पता भी नहीं चलता और उनकी टीचिंग भी हो जाती है। आज के लिए बस इतना ही, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर एंड यस कीप smiling always, keep smiling always. Bye, take care.